From our previous video of Why is the Ocean Blue? We bounced on one of our favorite childhood questions. Why is the sky blue? As it feels, the amazing science behind it would be. Guess what? It actually is. Welcome to Why is the Sky Blue? Now before we go ahead, it would mean a lot if in case you can hit the like button, share this video and subscribe to the channel right away and leave us a comment on how much you love today's video and also share us your why so silly doubt in the comment section itself. Now let's get started. Now why is the sky blue? Wait, one more small thing to tell you. There would be an amazing concept at the end of this video which you might have never known related to stars and the sky. Stay tuned till the end. Let's get back. Why is the sky blue? First, let's understand about our atmosphere, because the atmosphere is what makes our sky blue. So, what contains, what is there in the atmosphere? Now, the atmosphere contains basically of 78% of nitrogen, 21% of oxygen, and the rest of the carbon dioxide and all the other oxygens in that lower percentage. But apart from this, the atmosphere also contains loads and loads of particles. Now, it could be dust particles, it could be sand particles, it could be fog, it could be water vapors. There are so many types of particles in the atmosphere. Now, what do these particles do to actually make the sky blue? So when the white light, yes, the sun is giving you white light. We have cleared that already in our previous video. So when the white light from the sun reaches our atmosphere, we know that the white light is made up of all the different colors, and although all of these colors have wavelengths, right? Every color have their own wavelength. Now, if the particles of the atmosphere, the size of these particles are very similar to the wavelength of these lights, and what would happen is these wavelengths will strike on that particle and then scatter away. Strike on that particle. How you take a plate when you're angry and you throw it down and all the plate particles get scattered everywhere. That's exactly what happens. So the point here is, what is the size of the particle? So if the size of the particles in the atmosphere matches with the blue wavelength light, then the blue color scatters away the most and the rest of the colors actually comes down below. Or as you can say, the atmosphere is made up of so many different types of particles. Now those particles, most of the particles are actually scattering this particular blue wavelength color. Now the rest of the light might be getting scattered, but also might be getting dissolved. For example, we all know there are different colors of light: violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. Isme se sabse chota wavelength hota hai violet ka, fir hota hai indigo ka, blue ka, green ka, yellow, orange and red. Ab hamare atmosphere mein chote chote particles zyada hai. तो वायलेट इंडिगो लाइट सबसे ज्यादा स्कैटर होती है, फिर हमें दिखती क्यों नहीं है? क्योंकि इट्स वेरी सिमिलर टू व्हेन यू एक्चुअली थोड़ा सा नमक उठाते हो और आप पानी में मिक्स करते हो, नमक या शुगर आप पानी में जब मिक्स करते हो तो वो घुल जाता है, इनविजिबल हो जाता है. इसका मतलब ये तो नहीं कि भाई उस पानी में नमक ना हो या उस पानी में शुगर ना हो. है, बिल्कुल है, करेक्ट. तो वैसे ही वायलेट लाइट जब हमारे एटमोसफेयर में आती है, पार्टिकल्स के थ्रू स्कैटर होने के बाद वो एटमोसफेयर में डिजॉल्व हो जाती है, जो हमें दिखता नहीं. इंडिगो लाइट ऑल्सो हैव द सेम वे, लेकिन हमारे एटमॉस्फेयर में सबसे ज्यादा स्कैटर ब्लू लाइट होती है, क्योंकि द पार्टिकल्स आर मैचिंग द ब्लू वेवलेंथ कलर द मोस्ट. अब वो स्कैटर होने के बाद हमारे आंखों तक पहुंचती है. अब आपका ये भी सवाल हो सकता है कि भाई येलो ऑरेंज रेड क्यों नहीं दिखता? वो भी तो बाकी है, ग्रीन येलो ऑरेंज रेड. वो इसलिए नहीं दिखते क्योंकि हमारे एटमॉस्फेयर में इतने पार्टिकल्स बचे नहीं रहते हैं कि वो इनको भी कर पाए स्कैटर, क्योंकि इनकी वेवलेंथ इतनी ज्यादा भी होती है तो हमारे आंखों तक वो डायरेक्टली पहुंच जाती है और हमें दिखती नहीं है. So that's the reason why we don't see violet, indigo and all the rest of the colors, and we see only blue color light. अब एक छोटा सा बोनस कॉन्सेप्ट, इसके बाद एक और है. द फर्स्ट बोनस कॉन्सेप्ट इज, अभी आपके दिमाग में चल रहा होगा कि भाई साहब तो हमें शाम के वक्त तो स्काई ब्लू नहीं लगता है, वी सी इट एज रेडिश अ बिट. सनराइज के वक्त भी है ना, वो देखने के लिए हम कहां कहां नहीं जाते, करेक्ट. तो ये कैसे होता है? अब समझो कि हमारा जो अर्थ है, इट्स एक्चुअली अ जियोइड, इट्स नॉट अ प्रॉपर स्पीयर. जियोइड का मतलब होता है कि भाई वो ऊपर से चपटा और इक्वेटर की तरफ से फैला हुआ है, करेक्ट. तो हमारा एटमोसफेयर भी ऐसे ही है, वो इक्वेटर की तरफ
एटमॉस्फेयर का जो डिस्टेंस होता है, जो यू नो विड्थ होती है, वो बहुत छोटी है, लेकिन इक्वेटर की तरफ वो ज्यादा मोटी है। तो जब हमारा जो सन है सबसे ऊपर होता है नून की तरफ, तब व्हाइट लाइट आती है सन से और वो ब्लू लाइट में स्कैटर होकर हमें स्काई ब्लू दिखती है। लेकिन जब सन सनराइज या सनसेट के वक्त होराइजन की तरफ होता है, दूसरी तरफ जहां पे उसे ज्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़े एटमॉस्फेयर के थ्रू, जब ये सन की लाइट पहुंचती है हमारे एटमॉस्फेयर में, वायलेट लाइट तो भाई स्कैटर होके निकल गई पूरी, इंडिगो लाइट भी स्कैटर होके निकल गई। अब डिस्टेंस इतना ज्यादा है अभी भी बाकी कि ब्लू लाइट भी स्कैटर होके निकल चुका होता है, डिसॉल्व ऑलमोस्ट हो चुका होता है। अब बचा कौन सा? ग्रीन, येलो, ऑरेंज, रेड। ग्रीन के साथ ही मान लो यही हो जाता है, अब बचा येलो, ऑरेंज एंड रेड। तो हमारा जो सनराइज सनसेट की तरफ जो चीजें कलर हमें दिखती है, वो रेड वेवलेंथ या तो रेड स्पेक्ट्रम की तरफ ज्यादा झुक जाती है, इसलिए हमें शाम के वक्त रेड कलर की लाइट दिखती है स्काई में। हाउ अमेजिंग इज दैट, करेक्ट? नाउ आई होप ऑलवेज एंजॉय टिल हियर। नाउ कम्स द अमेजिंग बोनस कॉन्सेप्ट व्हिच आई वाज सेइंग, द सरप्राइजिंग कॉन्सेप्ट व्हिच आई वाज सेइंग इन द स्टार्टिंग ऑफ दिस वीडियो। नाउ व्हाट इज दैट कॉन्सेप्ट? Now please tell me right now, how many of you actually used to believe that we are not able to see the stars in the sky during the daytime because of the sun? हमें तो ये लगता है ना भाई, सन इतनी ज्यादा रोशनी देती है कि भाई स्टार्स की रोशनी हमें दिखाई नहीं देती सुबह के वक्त, और क्योंकि शाम को सन नहीं होता है हमें स्टार्स दिखती है। क्या ये लगता था आपको? तो शायद गलत लगता है। That's a very, very wrong concept. हमें सुबह के वक्त stars इसलिए नहीं दिखती है, ये नहीं क्योंकि sun है वहां पे, ये क्योंकि atmosphere है, और atmosphere में क्योंकि blue light scatter हो रही है, the sky is creating a blue glow onto our eyes. Blue light scatter का मतलब क्या होता है भाई? आसमान हमारी तरफ blue light छोड़ रहा है। मान लो ऊपर ब्लू का बल्ब लगा हुआ है, ब्लू कलर बल्ब, एलईडी लाइट लगी हुई है, ब्लू लाइट छोड़ रही है हमारे ऊपर। तो क्योंकि वो स्काई का ब्लू ग्लो हो रहा है, स्टार्स उसके पीछे छिप जाती है। तो यानी कि अगर एटमॉस्फेयर नहीं होता, स्कैटरिंग नहीं होती, तो हमें सन दिखता वहां पे, एक बहुत बड़ा रीजन वो सन ले लेता और उसकी थोड़ी रोशनी रहती इधर उधर, थोड़ा सा कवर अप करता, लेकिन बाकी जगह पे हमें पूरा का पूरा स्टार्स दिखता। हाउ डिड यू एंजॉय दैट पार्ट? I hope you did. If in case you did, do not forget to hit the like button, share this video, subscribe to the channel right now. Sun के मामले से याद आया एक वो वीडियो जो हमने शायद नहीं किया अब तक। Yes, the same video related to the sun and the planets and the moon. कि why don't they freaking collide? Because of the gravitational force. पूरा सोलर सिस्टम, पूरा यूनिवर्स ग्रेविटेशनल फोर्स में काम कर रहा है, तो सब एक दूसरे आके क्यों नहीं हो जाते भाई? कभी सोचा है? सोचा नहीं तो सोचो अभी। सो दैट आई होप ऑल ऑफ योर डाउट्स रिलेटेड टू व्हाई इज द स्काई ब्लू, व्हाई इज द स्काई रेडिश व्हेन द सनराइज एंड द सनसेट, व्हाई इज द स्टार्स नॉट विजिबल ड्यूरिंग द डे, ऑल दिस अमेजिंग डाउट्स आर क्लियर्ड। लेट अस नो अबाउट योर मोर वाइज ऑफ सिली डाउट्स इन द कमेंट सेक्शन। अंटिल मी द नेक्स्ट टाइम, दिस इज अभिषेक साइनिंग ऑफ फॉर टुडे। आई विल कैच यू इन द नेक्स्ट वन। पीस।